देखो रहा शोरूम किया निशी न्यू कार है, न्यू कार है आपकी। मैं देता हूँ बर्गर खाया सैंडविच खा लिया। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल अनुदीप व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? राधे राधे। आई होप सब अच्छे होंगे। मैं तो बहुत अच्छी हूँ और आज मैं लेके आई आपके लिए न्यू व्लॉग। और मैं मतलब आज हम कहीं जा रहे हैं, सरप्राइज़ है। मैं आपको नहीं बताऊंगी क्या सरप्राइज़ है, वहाँ पे पहुँच के बताऊंगी। आपके लिए सरप्राइज़ है, मुझे तो पता है आपके लिए सरप्राइज़ है। और मैं रेडी होने जा रही हूँ और मैं अपनी बेटी को भी रेडी कर रही हूँ, मम्मी भी रेडी हो रही है, हम पूरी फैमिली जा रहे हैं। और बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा, बहुत ही एक्साइटेड सरप्राइज़ है आप सबके लिए। आप मेरे साथ ब्लॉग में एंड तक बने रहना और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आप सबको मेरा सरप्राइज़ कैसा लगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर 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 दबाएं, तभी आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आएगी। और मेरी वीडियोस को लाइक करें, व्लॉग्स को लाइक करें। तो अब मैं रेडी होने जा रही हूँ। ऑलराइट, हाँ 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 हाँ, हो रही हूँ रेडी। ठीक है। जा रही है ये रेडी होके, है ना मिशी? मिशी की थोड़ी सी तबीयत खराब है और मिशी रेडी हो गई है। हम सब ने वाइट पहना है, हमने थीम रखी है वाइट पहनने की। ये रही मम्मी वाइट पहन के, मैंने भी वाइट, मिशी ने भी वाइट और इन्होंने भी वाइट। हम सब ने वाइट पहना है और पलक और देवर वहीं पर मिलेंगे। ओके, लोकेशन ऑलराइट। देखो रहा शोरूम किया कि देखो बढ़िया ना, मस्त एकदम। निशी न्यू कार है, न्यू कार है आपकी। वाओ, डांस करो बेटू। तुमने वाइट क्यों नहीं पहना? सही। तो ये है सरप्राइज़। हम आए हैं गाड़ी लेने, तो मैंने आपको इसलिए नहीं बताया क्योंकि मैं चाहती थी थोड़ा सा सरप्राइज़ बनता है। और सच में बहुत ज़्यादा खुशी है क्योंकि बहुत ही प्यारी गाड़ी है और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है किया। हम सब आए हैं, पूरी फैमिली आई है, बहुत ही इंजॉय किया हमने। और हमने ना वाइट कलर की थीम रखी थी सबको पहनने के लिए, बट मेरे देवर ने नहीं पहनी है वाइट कलर की शर्ट। उन्होंने ब्लैक पहनी क्योंकि उन्हें वो पहले से चले गए थे तो उन्हें याद नहीं था। खुशी, हम क्या लेने आए हैं? केक। गाड़ी का बर्थडे है, अच्छा। पानी पीना है? कॉफी, ग्रीन टी, लेमन टी, कॉफी डालेंगे आप? लेमन टी आपके लिए 2 लेमन टी करा। 2 लेमन टी मैम आपके लिए। कॉफी बोली जाए, लेमन टी करा दें। और यार विदाउट शुगर। हाँ, कोई हम विदाउट शुगर दे देंगे ना। ठीक है, कितने लाओ? 3 आपके लिए। आपके लिए मैम कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ भी नहीं। 2 चाय कर देना, फिर 2 लेमन टी कर देना। ठीक है, 2 किसका बर्थडे है? कौन लेने आया कार? बोलो हम सब। हम सब।
खड़े करोगे बड़ी है वो। काला कलर अच्छा लगा। ब्लैक कलर अच्छा लगता है। क्या कर रहे हो आप? ये हमें पानी मिले हैं यहाँ पे। इतनी सारी कार के शोरूम में आए हैं हम। हमारी कार बाहर खड़ी हुई है। और ये दो चाय। निशी आप क्या पियोगे? लेमन टी। हाँ मेरी चाय। ये मैंने चाय मंगवाई है किया, शोरूम का नाम किया चाय। और ये लेमन टी पी रहे हैं। ये है लेमन टी। ये है केक जो हमें किया के शोरूम वालों ने दिया है कटिंग के लिए, और ये न्यू ट्रेंड स्टार्ट हुआ है। ओए मुझे बोलो थैंक यू। अरे गिर जाएगा वो। अब दादी मिशी बेबी मेरे को नहीं। ये हमारी गाड़ी आ गई। केक का फिर हमने केक कटिंग करने के बाद जिसको हमने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। देखा आपने क्लैपिंग कितनी प्यारी हुई थी, सबने कितनी प्यारी क्लैपिंग की थी। और हम आए अपनी गाड़ी के पास जो बाहर खड़ी है, क्योंकि अभी हमें ले जानी है। अभी इसकी सेरेमनी स्टार्ट होगी तो अभी इसकी क्लीनिंग दोबारा से होगी। मतलब वही थोड़ी धूल मिट्टी जम जाती है या लग जाती है तो उसको अच्छे से क्लीन करेंगे भैया। और सच में बहुत अच्छा लगा। और पता है केक हमने सब में बंटवा दिया था क्योंकि केक सच में टेस्टी था और हमने सब में बंटवा दिया था। आप भी आगे ये है हमारी गाड़ी जो बहुत ही प्यारी, बहुत ही ज़बरदस्त लग रही है और ये है ब्लैक कलर की।
और पता है क्या, थोड़ी सी हमें दिक्कत हो गई कि यहाँ पे लाइटिंग की दिक्कत हो रही थी, क्योंकि गलत जगह पे हमारी गाड़ी खड़ी थी। गलत जगह तो नहीं बोलेंगे, वो शोरूम वालों के लिए थी अच्छी जगह, क्योंकि उन्होंने शोरूम भी दिखाना था। बट इस साइड खड़ी होती तो हमें लाइटिंग बहुत अच्छी मिलती। लाइटिंग की प्रॉब्लम हो गई, तो इस वजह से वीडियोज़ में, ब्लॉग में थोड़ा लाइटिंग की ज़्यादा ही दिक्कत है। मज़ा नहीं आ रहा, मतलब व्लॉग में कुछ समझ नहीं आ रहा है। पर जैसे तैसे हमने वीडियो बनाई थी और वो मैंने डाल भी दी व्लॉग में। एडिट करते टाइम तो मुझे इतना अजीब लग रहा था कि यार, बट आप प्लीज़ थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना व्लॉग के लिए मतलब क्योंकि हमारे लिए बहुत ही स्पेशल डे है, बहुत ही अच्छा दिन है, तो ये व्लॉग डालना तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट था। क्योंकि मैं आप सबके साथ अपनी खुशी शेयर करना चाहती थी, क्योंकि आप भी मेरी फैमिली हो, तो अगर मैं खुश हूँ तो मैं चाहती हूँ कि मेरी फैमिली को भी मैं अपनी खुशी शेयर करूँ। तो इस वजह से मैंने ये व्लॉग डाला। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरा ये व्लॉग कैसा लगा, आपको गाड़ी कैसी लगी। बहुत ही अच्छा टाइम था ये, बहुत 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 इंजॉय किया हमने। हमने ले लिए गाड़ी, अब हम जा रहे हैं घर। गाड़ी से मंदिर, सॉरी मंदिर की भी बनाऊंगा वीडियो। अभी पता नहीं साइरन नहीं बजेगा अभी तो। अरे इसको तो पकड़ ले, ये स्टीयरिंग खुद ही घुमा दिया। मिशी आप कहाँ बैठे हो? ये किसकी सीट है? केक मस्त है। बेबी की, आप बेबी हो? फोटो नहीं खींची मैंने, वीडियो नहीं सकती। देखो क्या है, एसी बंद करना है क्या? नहीं ठीक है, बंद हो तो गया, तो एसी कर दिया ना। ये वाली चीटी से पहले वाली, ये चीटी तुम्हारी। इसमें एक बंद भी हो सकता है। सोनू लाइट वाला टच करके देख। ये फूल हटा लेना सोनी, यहाँ से मेरे को लाइट नहीं, लाइट वाला डायमेंशन लेनी पड़ती है ना, उधर मत रख, उधर से तो देखनी पड़ती है। इसको डाल दे, ये इस तरफ को पूरा बंद करके ना इसको यूज कर बस। ये चाहिए अपना सही गेम दिखा दी। पेट्रोल डल रहा है, पेट्रोल। कौन है? क्या कर रहे हो आप? A few moments later. फिर हम सबसे पहले अपनी गाड़ी को लेके आए मंदिर में। ये हमारे पंडित जी हैं, जो हमारी जो भी पूजा पाठ जो भी होता है वो यही करते हैं। तो ये प्रॉपर हमने इनकी गाड़ी की पूजा करवाई इनसे। और हमने गाड़ी में जब तक कुछ नहीं खाया ना कुछ पिया, सीधा हम गाड़ी मंदिर में लेके आए। पहले हमने दर्शन करे भगवान जी के, पूजा करवाई बहुत ही अच्छी तरह से, पंडित जी को दक्षिणा दी, भोग लगाया। फिर प्रॉपर हमने गाड़ी, मतलब हम कहीं खाने के लिए लेके गए। और ये देखो पंडित जी पूरी गाड़ी को अच्छे से, पूरी गाड़ी में प्रॉपर पूजा कर रहे हैं। और ये फिर उन्होंने सबको प्रसाद बांटा और उसके बाद सबको कलावा भी बांधा। और ये है हमारा मंदिर, जो हमारी सोसाइटी का मंदिर है। और यहाँ पे मतलब जो भी फंक्शन होता है, कीर्तन होते हैं, हम यहीं पे आके अटेंड करते हैं। और ये देखो सबके फेस पे आपको खुशी दिख रही होगी, सब बहुत ज़्यादा खुश है। और सच में क्यों ना हो, इतनी प्यारी गाड़ी जो लेके आए हैं, तो सच में। और मिशी को देखो, मिशी को भी पता है, मिशी तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होती है और कि गाड़ी लिया हमने। और पंडित जी से बहुत सारी बातें करती है और पंडित जी भी इससे बहुत सारी बातें करते हैं। फिर पंडित जी ने मुझे बांधा कलावा, पंडित जी ने सबको बांधा कलावा। और जो हमारी रक्षा सूत्र होता है, इसको ज़रूर बनवा के रखना चाहिए अपने हाथों में, जो हम ज़रूर बनवा के रखते हैं कलावा को। और पंडित जी ने हम सबको बहुत सारी शुभकामनाएं दी। और उसके बाद हम यहाँ से पूजा करने पाने के बाद हम गए खाने के लिए। आपको पता है हमें बस ये था कि अब हमें पार्टी चाहिए, तो हम गए कुछ खाने पीने के लिए। यहाँ पे हमने नॉर्मल सा खाना पीना खाया, जिससे हमारा पेट भर गया। हमें लग रहा था कि हमने अभी कम खाया है, तो हमने पैक भी करवा लिया। वो मैं वीडियो नहीं कर पाई, हमें लगा कि अब हम घर के लिए पैक करा लेते हैं, क्योंकि अभी हमारा पेट भर गया था। तो हमने कहा बाद में हम खाना खा लेंगे, पर घर जाके बिल्कुल भी हिम्मत नहीं खाना खाने करेंगे। हमने इतना कुछ खा लिया था कि हमारा पेट बहुत ज़्यादा भर गया था। और ये हमारे इधर का, हमारी इधर की जगह है जहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त चाप मिलती है, चाप वाली रोटी, हर चीज़ हमें यहाँ पे चाप मंगवाई। और हमने तंदूरी मोमोज़, चाउमीन, जो मेरी फेवरेट है। कहीं भी जाऊँ अगर मैं चाउमीन ना खाऊँ तो मेरे को ऐसा लगता है मैंने कुछ भी नहीं खाया, बिल्कुल अधूरा अधूरा सा लगता है। और हम यहीं पे गाड़ी से रिलेटेड बात कर रहे हैं। और ये देखो तंदूरी मोमोज़ आए, वाओ यमी। मुझे एडिट करते टाइम फिर से पानी आ गया मुँह में। और अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा तो ज़रूर मेरे ब्लॉग को आप लाइक करना।
ये देखो ये चाउमीन आ गई जो बहुत ही यम्मी है और मेरे हस्बैंड को देखो रुमाली रोटी से चाउमीन खा रहे हैं। पता है ये अलग ही चीज़ ट्राई करते हैं, बिल्कुल यूनिक चीज़। इनको नई नई चीज़ ट्राई करना खाने में बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये हमने खाया खाना पेट भर के, जो मज़ा आ गया। एक तो गाड़ी की खुशी में भी और खाने से भी मज़ा आ गया। और आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा लाइक ज़रूर करना। थैंक यू फ्रेंड्स।